afternoon, children. So once again, welcome to this class. This is your civics class, and the chapter is your constitutional design. As you know that yesterday we already started this chapter and discussed about the facts of constitution. First of all, we also discussed about the meaning of constitution. Constitution is a written document that a set of rules and principles are there, and we can say it is a guideline to give the state to run the nation. So this is a constitution. And we also understand the basic concepts of constitution. That's why we just have taken the example of South Africa. Thoroughly we understand that there was a racial discrimination apartheid system. And not only first president of South Africa, Nelson Mandela, but another leaders also, they fought against of this apartheid policy because of their increasing struggle, rages and all that. Because of that, it what was the consequences that these white people, they started to change their policy. And after changing the policies, they just eliminate all type of ban on media and political parties, as you know. And some types of troubles it was faced by the black people. What were the differential policies they adopted there? That differential policies was that a separate colonies for white and black. The black peoples, they were not allowed to work in white areas. They were all even not allowed to use public facilities, not even allowed to go in churches, form association, and even to protest against any exploitation. So all things these were removed by white people after a long struggle. And later, in 1994, it achieved its independence. Apni azadi isko mili. Nelson Mandela, jo ki 28 years jail mein rahe, wo bhi azad hue. Aur desh ko azadi mili. Aur first jo president bane, wo first president bane. Nelson Mandela. So after that, apartheid government came to an end. And ab uske baad kya changes aaye? Today we will discuss all that. Sab samajh mein hame aa gaya ki struggle kya tha, Nelson Mandela ji ka struggle kya tha, aur another leaders ka struggle kya tha, kya troubles the, kya policy change hui. We already discussed all that. After independence, after apartheid government came to an end, what new, we can say, policies or what changes they adopted later? So first of all, these black leaders, they decided to forgive. To whom? White people. Black leaders, they forced another black people also that they should forgive to these white people because they were true follower of Gandhiji, non-violent satyagraha. So that's why that they believed in this non-violence. That's why they just appeal to the people, black people, to forgive these white people. In spite of that, ki unhone unke saath kitna atrocities kiya tha, कितना उनको सप्रेस किया, कितना टॉर्चर किया, इन स्पाइट ऑफ ऑल दैट थिंग. सो इन दिस वे वी कम टू नो द यूनिक थिंग इन दिस, कोई किसी के साथ इतना एट्रोसाइज करता है, बुरा बिहेव करता है, उसके बावजूद भी माफ करने की वो सोच रहे हैं. दिस इज अ यूनिक. और ऐसा हुआ. हाउ वी कम टू नो? बिकॉज ऑफ दिस सेकेंड पॉइंट, न्यू कॉन्स्टिट्यूशन. First of all, the feature of this constitution, the new constitution should be based on equality. Constitution kis pe base ki baat kar rahe hain? Equality pe baat kar rahe hain. Equality means, what do you mean by equality? Equality means all the races means men, women, black, white, colored, all people should be given equality in constitution. कॉन्स्टिट्यूशन कैसा होगा, किस पे आधारित होगा, किस क्या उसका बेस होगा? इक्वालिटी पर. और वो इक्वालिटी क्या है? व्हाट डू यू मीन बाय हियर इक्वालिटी? इक्वालिटी नॉट ओनली इन वन स्फीयर, इक्वालिटी इन ऑल स्फीयर, इक्वालिटी बिफोर लॉ,
equality in economy facility, equality in politically, equality in socially, all types of equality they are talking about. So this is the second, we can say the changes they adopted, and that this is the feature and it is the base of the forming of or formation of that we can say framing of constitution of South Africa. Third is democratic values. देखो बच्चों एक फैक्ट है, वो फैक्ट क्या है कि जरूरी नहीं है कि कोई कंट्री डेमोक्रेटिक है तो वहां कॉन्स्टिट्यूशन होगा. कॉन्स्टिट्यूशन कहीं भी हो सकता है, नॉन डेमोक्रेटिक कंट्रीज में भी होता है, ठीक है. और जरूरी नहीं कि कॉन्स्टिट्यूशन जैसे हमारा बना है या साउथ अफ्रीका का बना वैसे बनाओ. सिंगल जो है जिसको कहते हैं एक मीटिंग के थ्रू एक डॉक्यूमेंट, जिसमें कहते हैं ना लूज डॉक्यूमेंट, नहीं एक सिंगल डॉक्यूमेंट में भी कॉन्स्टिट्यूशन. इंग्लैंड का कॉन्स्टिट्यूशन अनरिटन कॉन्स्टिट्यूशन, रिटन एंड अनरिटन कॉन्स्टिट्यूशन आर देयर. तो आपको ये मैं बात क्यों बता रही हूँ, व्हाट इज द रीजन. देखो किसी भी देश का कॉन्स्टिट्यूशन उस कंट्री की पावर को, उस गवर्नमेंट की पावर को डिसाइड करता है. वो कैसे, चलिए बात करते हैं. हम बात कर रहे हैं डेमोक्रेसी की. जहां पर डेमोक्रेसी है वहां 100% कॉन्स्टिट्यूशन होगा. दिस इज क्लियर. एंड वन मोर थिंग, इफ द कॉन्स्टिट्यूशन इज प्रोमुलगेटेड, कि कॉन्स्टिट्यूशन कैसे बना, थ्रू द पार्टिसिपेशन ऑफ द पीपल, थ्रू अ लॉन्ग प्रोसेस, थ्रू नेगोशिएशन डिस्कशन, तो उसका आउटकम क्या होगा, फाइन कॉन्स्टिट्यूशन वुड बी फ्रेम. अब वो कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर पावर है, जो कॉन्स्टिट्यूशन डेमोक्रेसी में बना, सभी लोगों के पार्टिसिपेशन से बना, नेगोशिएशन से बना, वो कॉन्स्टिट्यूशन कैसा होगा, बहुत पावर होगी उसमें, सारी पावर होगी. और ये जो गवर्नमेंट आज जो हमारी सरकार जो देश चला रही है वो पावर उसको कहां से मिली, कॉन्स्टिट्यूशन. कॉन्स्टिट्यूशन एम्पावर्ड पीपल, कॉन्स्टिट्यूशन गिव पावर टू गवर्नमेंट. द गवर्नमेंट नेवर रन द नेशन according to its will, own will or desire. It is according to the principles and rules which is mentioned in constitution. So this is the, we can say, power of constitution, where we have the right to choose the government. Who gives this power? Constitution. We are enjoying this right. Who gives this power, these rights? Constitution. So all the things that we see in our nation and enjoying our rights and whatever you see, that the new policies and programs, it is adopted by the institution and the state government, it is according to the needs. But what is the base of the things are there, it is written in our constitution. So I hope that you understand the power and meaning of constitution here. These, I am talking about democratic values. What are democratic values? So kya hoti hai? Values kya hoti hai? Democratic, loktantrik, jahan par koi government hogi. India is a democratic country. So if you talk about the, what are these powers? What are the powers here? So it means that all types of democratic rights are given to all people. चलिए बात करते हैं कौन से rights की. Six fundamental rights are there. Everybody know. These things will I repeat again and again. You also read in your each and every chapter of civics. The base of all the things is the people's power, and people's power is given by the rights through constitution. So these democratic values are the rights, social justice, economic justice, political rights, and all types of that. We can say that we are welfare society, a welfare country. जहाँ पर लोगों को equally powerful बनाया गया है. हमारे में पावर है, कैसे, दैट वी चूज द गवर्नमेंट, वी ऑल्सो समटाइम डायरेक्टली और इनडायरेक्टली पार्टिसिपेट इन द डिसीजन मेकिंग. सो दिस इज वी कैन से दैट द कॉन्स्टिट्यूशन हैज गिवन अस पावर. सो ऑल दीज द थिंग्स दैट इन साउथ अफ्रीका दे ऑल्सो कंसिडर अबाउट डेमोक्रेटिक वैल्यूज, बिकॉज डेमोक्रेटिक वैल्यूज आर गिवन टू ऑल रेसेस. दिस इज ऑल्सो द बेस ऑफ डेमोक्रेसी, ऑल रेसेस हियर इक्वली. One more unique feature here, only in South Africa you will see. What is the unique feature? Both white and black,
they sat together to draw up the constitution of South Africa. What do you mean by it? Can you believe on it? कि जिन्होंने उनको oppress, जो oppressor है और जो oppressed है, both these people they sat together to draw up the constitution of South Africa. How it can be possible? We can't think about this. This is our beyond of thinking. Why? Because you see that Mandela's speech, what was that? Inheritance of goodness. What do you mean by this? Inheritance of goodness, because he believe in goodness, that's why he also appealed to the black people to forgive them. That's why this unique feature we can see. लेकिन हमारे इंडिया में हमने क्या देखा कि हमने ब्रिटिशर्स को पूरी तरह से यहां से भेज दिया था 100%. मतलब आजादी के जस्ट बाद जो था ना, मतलब वो चले जरूर गए थे, उनका रूल चल रहा था कुछ टाइम तक. धीरे जब हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बना, उसके बाद हमारा जो सारे के सारा रिपब्लिक हुए, हम तब हमारे पास सारी पावर है. बट बिफोर दैट कि यहाँ पर जो है वो सारी सिचुएशन थी जहां पर ब्रिटिश जो है रूल करते थे. लेकिन साउथ अफ्रीका में हम क्या देख रहे हैं, व्हाइट एंड ब्लैक दे सेट टुगेदर टू ड्रॉ अप कॉन्स्टिट्यूशन, ऑप्रेसर एंड ऑप्रेस्ड. एंड इन दिस, दिस इज अ यूनिक फीचर वेयर दिस माइनॉरिटी एंड मेजोरिटी ग्रुप ऑफ पीपल दे स्टार्टेड टू थिंक अबाउट टू ड्रॉ अप द constitution, and the constitution would be like that, that the, all the section of the society, they should give the place in society, in a country, in a constitution equally. This is a unique feature. Kitna time laga? 2 years. Constitution ko banne mein, how many times it took to frame the constitution of South Africa? 2 years. Aur India ke baat kare to kitna time laga? 2 saal. 11 months, 18 days. तो इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन को बनने में ज्यादा टाइम लगा, जबकि आपको मालूम है कि जो साउथ अफ्रीका का कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें जो राइट्स दिए गए हैं ना, उनकी राइट्स की लिस्ट बहुत ज्यादा राइट्स है उसमें. यूं कह दे कि वर्ल्ड में शायद ये एक ऐसी कंट्री है जो इतने एक्सटेंसिव राइट्स देती है. चलिए एक थोड़ा सा मैंने कहा जीके का क्वेश्चन ऐड कर दूं आपके. जैसे हमें पता है कि फादर ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन डॉक्टर बी आर अम्बेडकर कहते हैं, तो फादर ऑफ साउथ अफ्रीका का कॉन्स्टिट्यूशन किसको कहते हैं? जेम्स मेडिसन. जेम्स मेडिसन, ठीक है, नोट डाउन कर लें. ही जस्ट फॉर्मुलेटेड द ड्राफ्ट. डॉक्टर बी आर अम्बेडकर वॉज द चेयरमैन ऑफ ड्राफ्टिंग कमिटी. लाइक दैट जेम्स मेडिसन ही ऑल्सो फॉर्मुलेटेड द ड्राफ्ट for the constitution, and in 19 December 1996 it completed, but it comes in effect of 4th February 1997. हमारे यहाँ पर भी कहते हैं ना कि भारत का संविधान कब बना, तो हम कहते हैं 1949, ठीक है, 26 नवंबर. और वैसे हम जब सेलिब्रेशन की बात करते हैं, कम ऑन इफेक्ट बोलते हैं, तो ये है 1950. That's why the same thing is there. Similarities भी बता रही हूँ मैं आपको साथ साथ में. जैसे आप इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ेंगे तो बहुत ईजी हो जाएगा, सिंगल रीडिंग में समझ में आएगा. साउथ अफ्रीका कॉन्स्टिट्यूशन गिव्स द राइट इन एक्सटेंसिव फॉर्म. एक्सटेंसिव राइट्स आर देयर. इफ यू वांट टू नो सम व्हाट टाइप्स ऑफ अनदर राइट्स आर गिवन, सो वी कैन से ऑल टाइप्स ऑफ दैट दे सी देयर. They struggle a lot for all those things they included in all the things in their rights, in their constitution. Like the women were suppressed, like we can say the poor section of society, how they were suppressed. Sometimes the special rights are given to women also. So there is a long list of rights. We are just talking in India only fundamental 6 rights, but they are talking about the sub rights also in that. These are all rights are given to all people. So this is also a weekend job. We can say that extensive rights it is given by the South African Constitution. अगर आप चाहते हैं कि मैम हमको rights बताएं, तो कोई दिक्कत नहीं है. I can tell you some rights. और otherwise क्या है, notes में provide कर सकती हूँ मैं आपको. No problem is there. ठीक है, चलिए. उससे क्या होगा, थोड़ा सा आपका और भी ज्यादा strong होगा, GK strong होगा.
कि ये राइट्स उनके पास है, नो प्रॉब्लम इज देयर. ठीक है, चलिए बस एक राइट, उसमें जो एक्सटेंसिव राइट्स की बात कर रहे हैं उसके अंदर हाईलाइट क्या किया गया, नोबडी वुड बी एक्सक्लूडेड. हु आर दीज पीपल हु कुड बी एक्सक्लूडेड? दीज आर द पीपल लाइक वी कैन से ब्लैक, मेन, वुमेन, कलर, ऑन द बेसिस ऑफ एनी ग्राउंड. ऑन द बेसिस वी कैन से लाइक द पोवर्टी, वी कैन से ऑन द बेसिस ऑफ कलर, सब चीजें खत्म हो गई. कलर रेशियल डिस्क्रिमिनेशन, ऑल टाइप्स ऑफ दैट, एक्सप्लॉइटेशन वॉज देयर, इट वॉज टोटली एंडेड दिस. सो दैट्स व्हाई उन्होंने कहा कि हमारे साउथ अफ्रीका के अंदर चाहे वो किसी भी कैटेगरी का पर्सन हो, चाहे किसी जेंडर का हो, चाहे किसी भी सेक्शन का हो, ऑल द पर्सन शुड बी इंक्लूडेड, ऑल द राइट शुड बी गिवन टू ऑल, इट इज इन कॉन्स्टिट्यूशन. सो दैट्स व्हाई हियर नोबडी वुड बी एक्सक्लूडेड, किसी को भी किसी बेस पर एक्सक्लूड नहीं किया जा सकता. Even nobody can declare any person demon. कि भाई वो human नहीं है, वो कुछ और है, ऐसा करके भी आप उसको exclude नहीं कर सकते. अपने India के अंदर भी ये चीजें आपको देखने को मिलती है. अब एक बहुत ऐसी बात, क्या the constitution of South America inspires democracy for all the world? कैसे बताएं, कैसे वो कंट्री जिसको कि कितना लो किया गया, जिसको जो है यूं कहा जाए सप्रेस किया गया, जिसको कहा गया कि स्लेवरी कंट्री है, यहाँ के लोग जो है स्लेव ही बनने लायक हैं, यहाँ के लोग जो है किसी भी पावर को जो है एंजॉय नहीं कर सकते, इनमें इतनी कैपेबिलिटी नहीं है, अपने देश को चलाने की कैपेबिलिटी नहीं. बट वन डे दे प्रूव्ड देमसेल्फ, they achieved their independence and they formed the constitution which is we can say the finest constitution, and it inspires the democratic countries of the world, of all the world. What inspires constitution of South Africa jisme itne extensive rights diye gaye? Aap ye mat sochna ki India ka constitution jo hai wo उससे कम है. नो, इट इज ऑल्सो वन ऑफ देयर फाइनेस्ट. बट उसकी हम फाइनेस्ट क्यों बात कर रहे हैं, रिसेंटली बना है प्लस इसके अंदर एक्सटेंसिव राइट. एंड हाउ इट बिकेम पॉसिबल कि ऐसा देश जिसके बारे में सोच ही नहीं सकते थे कि वो कंट्री पूरे वर्ल्ड को इंस्पायर करेगी, हाउ कुड जस्ट बिकम पॉसिबल? बिकॉज ऑफ द effort, determination, struggle of people. They struggle a lot for their freedom, like India. The Indians, the leaders, they fought a struggle, they fought a, we can say, for the sake of their nation, for the freedom of their nation, like these all black people, they also fought for the sake of the country. So that's why we see that how they achieve their independence. It's through the struggle. Not easily they just get all these independence, or you can say that they have given them in a bowl, white people have given them, you take your freedom. No. Nothing is easy in the world. Nothing is easy. If you want to clear this class, if you want to pass this exam of this class, you have to do more effort to score good marks, to compete the students. Here, we can say the classmates. So it is not very easy. Everything, there is a long process and a full dedication, determination and effort it requires. And their constitution, through the determination of the people, they change the situation from bitter to sweeter. Bitter taste to sweeter taste. Means where they just excluded, where they tortured on the basis of apartheid, here they achieved their independence. And that's why this constitution was known as a rainbow constitution. The picture is given in your book.
and some pictures are there in there is book, and asking a question why the constitution of South Africa is called a rainbow constitution, because all the races of the people they included, man, women, colored, black, white, all types of people they included in this constitution, that's why it is known as a rainbow constitution. This is the question, it can be framed. Why South Africa's constitution is called a rainbow constitution? So many questions are framed, all these facts that we just discussed about that. I hope ki South Africa ka jitna humne discuss kiya completely ho gaya hai ye. Wo samajh mein aaya hoga. Baat karte hain next topic ki, why do we need a constitution? So once again we talk about why do we need a constitution. तो हमें ये समझ में आ गया कि कॉन्स्टिट्यूशन क्या है. इट इज अ सेट ऑफ रूल्स एंड नॉर्म्स. डेफिनेशन इज आल्सो गिवन देयर. सो वन मोर क्वेश्चन इज हियर, व्हाई डू वी नीड अ कॉन्स्टिट्यूशन. अगर कॉन्स्टिट्यूशन नहीं होता तो क्या आज भारत जो हमें दिख रहा है ऐसा होता? क्या हमारे पास पावर होती? क्या हमारी गवर्नमेंट इस तरह से सिस्टमैटिक वे से काम करती, लीगल वे से काम करती? शायद नहीं. शायद आज हमारे देश में कुछ और हो रहा होता, हो सकता डेमोक्रेसी ही ना होती हमारी कंट्री में. तो मेरी ये बात कहते हैं, समझ जाना चाहिए आपको कि एक देश में, डेमोक्रेटिक कंट्री में, मैं ये नहीं कह रही कि हर देश में, डेमोक्रेटिक कंट्री में कॉन्स्टिट्यूशन का होना क्यों जरूरी है. क्योंकि ये वही कॉन्स्टिट्यूशन है जहां पर लोगों की एस्पायरेशन और डिजायर पूरी होती है. ये वही कॉन्स्टिट्यूशन है जो गवर्नमेंट की पावर को चेक करती है थ्रू द गिविंग फंडामेंटल राइट. ये वही कॉन्स्टिट्यूशन है जो देश को चलाने की, क्यों कहा जाए कि हाउ टू गवर्न अ डेमोक्रेटिक नेशन, ऑल द प्रिंसिपल्स आर देयर. अदरवाइज क्या होगा कि अगर ये कॉन्स्टिट्यूशन ना होता तो क्या होता, हर सरकार, हर गवर्नमेंट जो भी आती वो अपने अकॉर्डिंग ये काम करती. हर सेक्शन और ग्रुप ऑफ पीपल जो है वो अपने दावे करते कि हमें इतना परसेंट रिजर्वेशन मिलना चाहिए, हमें ये राइट मिलना चाहिए, उस सेक्शन को नहीं मिलना चाहिए. सो इट कैन बी पॉसिबल दैट इन अ नेशन देयर वुड बी अ चैओस विदाउट कॉन्स्टिट्यूशन. सो वी कांट इमेजिन अ कंट्री विदाउट कॉन्स्टिट्यूशन. दैट यू कैन अंडरस्टैंड योर सेल्फ द इम्पोर्टेंस ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन. हियर टू थ्री लाइंस वी आर हियर अ कॉन्स्टिट्यूशन. Why we need a constitution? Because it serves as a set of rules and principles that all person can agree upon as the basis to be country governed. Constitution में वो set of rules and principles हैं जिसमें हम सब agree होते हैं कि हमारी जो देश है वो ऐसे govern होना चाहिए. एक representative government होनी चाहिए, parliament होना चाहिए, लोकसभा राज्यसभा होना चाहिए, लोगों का participation decision making में कैसे होगा, सारी चीजें कॉन्स्टिट्यूशन में. इट इज अकॉर्डिंग टू द एस्पिरेशंस एंड गोल्स ऑफ द डिजायर्स ऑफ द पीपल एंड वी आर आल्सो एग्री अपॉन द रूल्स एंड प्रिंसिपल्स ऑफ रिटन इन कॉन्स्टिट्यूशन. कॉन्स्टिट्यूशन जस्ट मेंटेन द लॉ एंड ऑर्डर. कॉन्स्टिट्यूशन जस्ट ब्रिंग द इक्वालिटी. कॉन्स्टिट्यूशन ब्रिंग द कॉर्पोरेशन बिटवीन द पीपल. कॉन्स्टिट्यूशन ऑल्सो डिसाइड द रिलेशनशिप ऑफ द पीपल एंड द गवर्नमेंट. सब कॉन्स्टिट्यूशन के थ्रू है. So we can say that a country, we can say it's a country's soul is constitution. एक देश की आत्मा है. अब आप समझ सकते हैं, एक आत्मा को अगर बाहर निकाल दे तो खत्म हो जाता है इंसान. सेम वही चीज. अब आपके थोड़ा सा डिस्कशन, हम वापस साउथ अफ्रीका पे आते हैं कि इसका एग्जाम्पल, अगर कॉन्स्टिट्यूशन की जरूरत क्यों है मैंने आपको वैसे बताया, और अगर हम साउथ अफ्रीका का एग्जाम्पल लेते हैं तो साउथ अफ्रीका में हमने क्या दिखा? That the black people, they were tortured by white people because there was no system of, we can say, government, no constitution was there. उनका rights का encroachment हुआ, सारी यूं कहा जाए लोगों को जो है suppress किया गया, ये सारी चीजें थी. तो ऐसी condition में हमें साउथ अफ्रीका के एग्जाम्पल से क्लियरली पता चलता है कि कॉन्स्टिट्यूशन की जरूरत होगी. फिर हम बात करते हैं कि वहां पर कुछ चीजें क्या नहीं हुई. ऑपरेटर और ऑपरेट, इन दोनों ने मिलकर कॉन्स्टिट्यूशन ड्रॉ किया, लेकिन प्रॉब्लम क्या थी? देखो मैंने कल भी कहा कि मैंने आपको कहा आप क्लास के मॉनिटर हो, ठीक है, मैंने आपको ऐसे चलते हुए कॉरिडोर में कह दिया. तो
आप जाके क्लास में बोलेंगे कि मैं तो क्लास का मॉनिटर हूँ, मैम ने कहा तो कोई नहीं मानेगा आपकी बात, समझ रहे बात को? मानेंगे कब? जब मैं सब बच्चों के सामने ये बात बोलूंगी। सही यही चीज है कि जो चीज रिटर्न में आ जाती है वो लीगल हो जाता है, उसको चेंज करना मुश्किल है। अब यहाँ पर क्या प्रॉब्लम थी कि जो व्हाइट पीपल थे वो किसमें थे? माइनॉरिटी में, और ब्लैक पीपल मेजॉरिटी में। माइनॉरिटी बच्चों क्या होता है? न्यूमरल, जिनका नंबर जो रेशियो कम होता है, और मेजॉरिटी क्या होता है? जिनकी संख्या ज्यादा होती है लोगों। उन दोनों के अंदर क्या डिफरेंस था? माइनॉरिटी ग्रुप ऑफ पीपल को ये चिंता थी व्हाइट पीपल को कि हमारी जो प्रॉपर्टी है, हमें जो प्रिविलेजेस हमारे पास है, ये कहीं छीन ना लें। और मेजॉरिटी को चिंता ये थी कि व्हाइट जो पीपल है वो अपनी प्रॉपर्टी और अपने उसके ऊपर बल पे जो है हमारे से हमारी पावर ना ले। तो दोनों के अंदर एक असमंजस की स्थिति थी, और दोनों में म्यूचुअल ट्रस्ट भी था, सब कुछ था, उसके बावजूद भी अगर कोई रिटर्न में चीज नहीं है तो क्या पता कब ये चीजें अपने आप ही खत्म हो जाए, फ्यूचर में कब तक चलेगी, कोई कुछ नहीं कह सकता। तो दोनों के बीच में नेगोशिएशन हुआ, सब कुछ बातचीत हुई, तो व्हाइट पीपल ने कहा कि वी रिस्पेक्ट द मेजॉरिटी ग्रुप ऑफ पीपल, वन वोट वन वैल्यू देयर विल बी देयर, एंड मेजॉरिटी ग्रुप ऑफ पीपल दे ऑल्सो just keen to give their promise that on the basis of majority they will not deprive the minority group of people of their privileges. ki hum sankhya mein zyada hai isliye minority group of people ko hum suppress kar denge, aisa nahi hoga. so that's why all the things were written in constitution. jab sari cheeze constitution mein aa gayi to problem hi khatam ho gayi. usme minority majority sab group of people ko place kar liya to problem hi khatam ho gayi. तो साउथ अफ्रीका का जो एग्जाम्पल हमने इन सब चीजों से समझा कि साउथ अफ्रीका के एग्जाम्पल यहाँ पर देने का मतलब क्या था कि जब चीजें लिखित में आ गई, रिटर्न में आ गई, तो वो लीगल हो गई, लीगल हो गई तो इजीली उसको चेंज करना मुश्किल था। जैसा कि इंडिया की हम बात करते हैं, सारी चीजें में जो आपको साथ साथ में कंपेरिजन से बता रही हूँ, जैसे ही आप इंडिया का पढ़ेंगे तुरंत समझ में आ जाएगा। उसके बाद हम बात कर लेते हैं कि एग्जाम्पल हमने साउथ अफ्रीका, बात आती है कुछ पॉइंट्स आपके बुक में है, नीड रूल्स इन फुटबॉल, क्या मतलब है इसका? आपको पता है कोई भी गेम, नॉट ओनली टॉकिंग अबाउट फुटबॉल, कोई भी गेम ले लो, क्रिकेट ले लो, फुटबॉल ले लो, कोई भी गेम आप बच्चे सभी खेलते होंगे, तो मान लीजिए अगर वहां कोई रूल ही नहीं है, ठीक है, एम्पायर भी बायस है, कोई रूल नहीं है, तो हर कोई अपने अपने अकॉर्डिंग खेलने लगेगा, ठीक है, कोई भी कहीं भी जो है बैट घुमा देगा कि हाँ भाई ये चौका हो गया, ये छक्का हो गया, बाउंड्री का ही पता नहीं है, कुछ पता नहीं है, तो अपने अकॉर्डिंगली फिर धीरे धीरे लड़ाई शुरू हो जाएगी कि मैं तो आउट ही नहीं हुआ है, फिर क्या होगा? आप समझ सकते हैं पूरा कैओस हो जाएगा, वो पता नहीं गेम क्या हो जाएगा, कबड्डी हो जाएगी या फाइटिंग वाला गेम स्टार्ट हो जाएगा। तो हम मानते हैं कि हर जगह रूल्स की जरूरत होती है, चाहे वो गेम हो, चाहे हमारी फैमिली हो, चाहे वो स्कूल हो, कहीं भी है, रूल्स इज रिक्वायर्ड फॉर द स्मूथ रनिंग। Same thing is required in our nation, and who gives this rule? Constitution. Constitution ही वो आधार है, वो सपोर्ट करता है देश को चलाने का एक स्मूथली। अब हम चार पॉइंट डिस्कस करेंगे कि कॉन्स्टिट्यूशन क्या करता है। इट जनरेट ए डिग्री ऑफ ट्रस्ट एंड कोऑर्डिनेशन बिटवीन द पीपल। देखो ये दो वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है इसमें, ट्रस्ट एंड कोऑर्डिनेशन। जनरेट ए डिग्री, आपको पता है एक कंट्री है, चलिए ये कंट्री है, इस कंट्री के अंदर कितने सेक्शन ऑफ ग्रुप है, ठीक है, एथनिक डाइवर्सिटी है। अब इस कंट्री के ये ए है, ये बी, ये सी, डी, ई, एफ, जी, ये सब सेक्शन ऑफ ग्रुप ऑफ पीपल है जो डिफरेंट लैंग्वेज बोलते हैं, डिफरेंट कल्चर को फॉलो करते हैं, डिफरेंट इनके बिलीव है, इन स्पाइट ऑफ दैट दे लिव टूगेदर बाई बिकॉज कॉन्स्टिट्यूशन गिव्स देम एश्योरेंस एंड कोऑर्डिनेशन। बात को समझ लीजिए, हो सकता है आज टाइम ओवर हो जाए, लेकिन चीजों को हमें जल्दबाजी में बहुत कंसेप्ट से समझना है। कॉन्स्टिट्यूशन गिव्स एश्योरेंस एंड आइडेंटिफिकेशन टू ऑल पीपल। कैसे? जैसे ट्रस्ट की बात कर रहे हैं ना, समझ लीजिए कि मैं नॉर्थ ईस्ट में रहती हूँ आसाम में, और मैं अपना काम करने आई हूँ राजस्थान में, तो क्या मुझे मना कर देंगे कि आप आसाम से आए, यहाँ ट्रेड नहीं कर सकते, आप जॉब नहीं कर सकते यहाँ पर? होता है ना ऐसा,
आपके राजस्थान के अंदर कितने सारे जिले हैं, उन जिलों में कितने सारे लोग रह रहे, वो अलग अलग दिल्ली को है, आसाम को है, त्रिपुरा से, सब जगह से, गुजरात से, सब तरह के लोग रह रहे हैं। दे कम हियर एंड दे अडॉप्ट अ जॉब और ट्रेड बिकॉज दिस कॉन्स्टिट्यूशन गिव्स देम एश्योरेंस दैट देयर विल बी अ कोऑर्डिनेशन एंड ट्रस्ट अमंग द पीपल ऑफ अ नेशन, कि कोई किसी को मना नहीं कर सकता। दिस इज द वर्क ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन, कि आप कहीं भी जाके कुछ भी जो है, कुछ भी का मतलब ये नहीं कि इलीगल काम करेंगे, लीगल। सेकेंड थिंग, इट स्पेसिफाइज हाउ द गवर्नमेंट विल बी कॉन्स्टिट्यूटेड। सेकेंड वेरी इंपॉर्टेंट, कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा होता है, मैंने कहा ना कॉन्स्टिट्यूशन पावर किसको देता है, पावर देता है पीपल को, और पीपल को पावर देता है तो इसका मतलब ये है कि किसी भी देश के अंदर सरकार कैसी होगी, डेमोक्रेटिक होगी, नॉन डेमोक्रेटिक होगी, कैसी होगी, कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की होगी, क्या होगा, इट स्पेसिफाइड इन द कॉन्स्टिट्यूशन कि सरकार जो है वो लोग चुनेंगे या नहीं चुनेंगे। और अगर पीपल के थ्रू है तो पावर किसके हाथ में है, हमारे हाथ में। दिस इज द डेमोक्रेसी। डेमोक्रेसी का अगर हम मतलब भी समझें तो क्या है बच्चों, इसी में पावर है, पीपल्स पावर। डेमोक्रेसी का मतलब ही यही होता है, डिमोज और क्रेशिया, ये लैटिन वर्ड से बना है जिसका मतलब होता है पीपल्स पावर। तो पावर किसके पास है, हमारे हाथ में। एंड हू स्पेसिफाइज ऑल दिस पावर एंड व्हाट टाइप ऑफ गवर्नमेंट वुड बी देयर, इट इज स्पेसिफाइड बाय द, यू कैन से बाय द कॉन्स्टिट्यूशन। आई होप कि जो भी लेक्चर हो रहा है, जो भी चीजें समझा रही हूँ समझ में आ रही होगी, कुछ भी डिफिकल्ट नहीं है, चीजों को रिलेट करके पढ़ेंगे बच्चों, चैप्टर समझ में आएगा 100% आएगा, और हर क्वेश्चन हर बच्चे को करना आएगा 100%। थर्ड चीज देखिए, लिमिट्स ऑन पावर्स ऑफ गवर्नमेंट। गवर्नमेंट के पास पावर्स है मानते हैं, आज जो भी हमारे देश में डिसीजन हो रहा है इस COVID-19 को लेके, क्राइसिस जो हो रहे हैं या जो भी डिसीजन हो रहा है, कौन ले रहा है, कंट्री की गवर्नमेंट ले रही है, और कौन ले रहा है, स्टेट गवर्नमेंट ले रही है। पावर है तभी तो, बट दीज पावर्स आर नॉट एब्सोल्यूट। एब्सोल्यूट मतलब ऐसा नहीं कि इनकी पावर्स को कम नहीं किया जा सकता, ऐसा नहीं कि इनकी पावर्स को बदला नहीं जा सकता, ऐसा नहीं कि इनकी पावर्स को चेक नहीं किया जा सकता। अगर पावर्स एब्सोल्यूट होती तो फिर तो ये जो है डेमोक्रेसी से कोई और ही गवर्नमेंट हो जाती, डिक्टेटरशिप भी आ सकती थी। तो लिमिट्स ऑन पावर्स ऑफ गवर्नमेंट का मतलब क्या है, गवर्नमेंट हैज द पावर टू रन द नेशन, बट हु जस्ट गिव्स द पावर टू लिमिट द पावर्स ऑफ गवर्नमेंट कॉन्स्टिट्यूशन, हाउ, थ्रू द फंडामेंटल राइट। फंडामेंटल राइट्स आर सिक्स, दिस सिक्स राइट्स आर इन दैट, मेरे हिसाब से आज टाइम हो जाएगा, अभी होने वाला ही है और लेक्चर बीच में रह जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। हम ये दो पॉइंट जो है बहुत अच्छे पॉइंट है और इसको मैं आपको कंसेप्ट से समझाऊंगी तो आप भूलेंगे नहीं कभी भी, ठीक है। अगर आज इससे कोई रिलेटेड कोई आपको क्वेश्चन पूछना है तो अभी आप पूछ सकते हैं, रेज योर हैंड। Any question is there? चलिए बच्चों, हम कल डिस्कस करेंगे रिमेनिंग जो भी है, और आप अपना होमवर्क मुझे सेंड करते रहें टाइमली, जो मैंने आपको चैप्टर वन का कहा है एक्स्ट्रा क्वेश्चन, आई विल प्रोवाइड यू ऑन थर्सडे फर्स्ट चैप्टर का एक्स्ट्रा क्वेश्चन, बिकॉज आई नो दैट यू ऑलरेडी हैव नोट्स एंड एनसीईआरटी क्वेश्चन, नो प्रॉब्लम इज दैट, इफ यू हैव डन ऑलरेडी वट एवर द नोट्स एंड क्वेश्चन आर गिवन अर्लियर, नो प्रॉब्लम इज दैट, यू देर इज नो नीड टू जस्ट डू अगेन ऑल द वर्क, नो नीड।
So whatever you have done, please send it to me for checking. And extra question I'll provide you on Thursday. Then notes also, I'll just provide you notes of this chapter. So whatever we discuss today topic, you just go through the chapter. So thank you for the class and have a good day.